हाय फ्रेंड्स, जैसे कि आप लोग ये देख रहे हैं, ये 3 कार्स हैं और ये देखिए अभी ये चल रही हैं रोड पे। और ये जैसे कि आप लोग ये देख रहे हैं, ये हेलीकॉप्टर है। ये कितने गिनते हैं, चलो हम 1 2 3 4, ये 4 हेलीकॉप्टर्स हैं। और ये जो आसमान पर उड़ रही है 4 शेप। अभी गिनते हैं हम इसको भी, 1 2 3 4, 4 शेप्स। जैसे आप लोग देख रहे हैं ना, ये 4 हैं। ये है 4 साइकिल्स। चलो इनको भी गिनते हैं, 1 2 3 4। ये है 4 साइकिल्स हैं। ये है 4 कार्स। चलो इनको भी गिनते हैं, 1 2 3 4। ये भी 4 कार्स है दोस्तों। ये देखें, आपके सामने ही है कार्स। Subscribe for more and press the bell icon, and like my video to please do comments. Like, share and subscribe करना आप लोग नहीं भूलिएगा. The end.